कैट साउंड चैलेंज। ओ ये गेम ऐसा है भाई, इसमें हंसी नहीं आना चाहिए। देखते हैं कौन कौन हंसी रोक पाता है। फैजू भाई की तो हंसी रुक ही नहीं रही। नहीं रुकेगी भाई। बहुत फनी गेम है भाई। भाई किसी की हंसी नहीं रुकी। भाई बहुत मजे का गेम है यार।